हेलो फ्रेंड्स, देखो मैं संतरा ले लेती हूँ। ये पक गया है। अब मैं उसे बच्चों को देती हूँ। देखो ये मैंने ले लिया। फ्रेंड्स, मैं अब उसे धो लेती हूँ। मुझे खा के देखो, अच्छा पक गया है। फ्रेंड्स देखो, काट लिया। अब बच्चों को खिला देती हूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना।